ए जाबाज तूने जाबाजी का हक़ अदा कर दिया है तो अल्लाह ताला के सामने सुरख रू जाएगा तुझ जैसे सरफरोशों को नकाब पोशी की क्या ज़रूरत अपने चेहरे से नकाब हटा दे मैं देखूँ तो सही तू कौन है नकाब पोश ने उनके बात को कोई जवाब ना दिया खामोशी इख्तियार की लेकिन जब बार बार पूछा तो उसने कहा ए अमीर मैं जरार बिन अजर की बहन खौला बिन अजवर हूँ मैं अपने भाई की गिरफ्तारी की खबर सुनकर बेचैन हो गई खुद पर काबू न रख सकी और उसे दुश्मन के पंजे से रिहाई दिलाने के लिए मुजाहिदीन के साथ निकल खड़ी हुई अब या मैं उसे रिहाई दिलाऊँगी या फिर अपनी जान कुर्बान कर दूँगी ये खौला बिन तेजबर कौन थी और ये वाक्य किस तरह पेश आया आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुसलमानों के लश्कर ने तेरा हिजरी में दमश पर हमला किया और उसको अपने मुहासरे में ले लिया रोमियों के बादशाह ने दमश वालों की मदद के लिए एक बड़ा लश्कर रवाना कर दिया इस्लामी लश्कर के सिपा सरारज़रत खालद बिन वलीद रजी अल्लाह को यह खबर मिली तो उन्होंने अपनी फ़ौज के एक सालार को तलब किया उसे 500 सौ सवार दिए और फरमाया रोमियों का एक लश्कर दमश की तरफ आ रहा है अगर वो यहाँ पहुँच गया तो हमें दमश का मुहासरा ख़त्म करना पड़ेगा इसलिए तुम फ़ौर रवाना हो जाओ और उन्हें इस तरफ आने से रोक दो यह नौजवान हजरत जवरार बन अजर असद रजी थे अपनी जामबाजी और दिलेरी की वजह से बहुत मशहूर थे हुक्म सुनते ही अपने पाँच सौ सवारों को लेकर आंधी और तूफ़ान की तरह रवाना हुए दमश के करीब पहुँचे तो मालूम हुआ उस लश्कर की तादाद दस हज़ार से किसी तरह कम नहीं जबकि वो सिर्फ पाँच सौ लोगों के साथ थे गोया दुश्मन बेस गुना थे उस वक़्त बाद मुसलमानों ने हजरत जरार बिन असवर रजील् को मशवरा दिया कि हमारी तादाद बहुत थोड़ी है इतनी बड़ी तादाद से लड़ना अपने आप को हलाकत में डालना है बेहतर यह है कि मदद तलब की जाए और जब कमक आ जाए तब उन पर हमला किया जाए ये सुनकर हजरत ज़र्र रजी अल्लाह ने पर जोश लहजे में कहा अल्लाह की कसम मैं तो यहाँ से एक कदम पीछे नहीं हटूँगा जो लोग जाना चाहे उन्हें मेरी तरफ़ से इजाज़त है मैं तो अपनी जान अल्लाह की राह में बेच चुका हूँ उनके अल्फाज सुनकर दूसरे मुसलमान भी जोश में भर गए उन्होंने फ़ौर कहा यह तो एक मशवरा था वरना हम भी सर से कफन बांध कर निकले हैं अब सब ने नाराय तकबीर बुलंद किया और दुश्मन पर बिजली की तरह कूँदे रोमियों का ख्याल था इन मुट्ठी भर आदमियों को हम आन के आन में ठिकाने लगा देंगे लेकिन उनकी ये खुशफहमी बहुत जल्द हवा हो गई उनकी कमान रोमी बादशाह हरकल का एक नाम बर सिफा सलाद वरदान कर रहा था इसलिए जब उन पाँच सौ ने लड़ाई शुरू की तो उन्हें अपने तजर्बे की बिना पर मालूम हो गया कि अगरचि उनकी तादाद बहुत कम है लेकिन उन्हें शिकस्त देना खाला जी का घर नहीं हजरत अल्लाह अन्हु ने इस मौके पर इस क़दर शुजात के जौहर दिखाए कि उनके साथी भी जोश में भर गए हजरत जर्रार अन्हु ने अपना कुर्ता उतार फेंका एक लेजा हाथ में ले लिया और घोड़े की पीठ पर सवार किसी शेर की तरह रूमियों की तरफ बढ़े अनगिनत रूमी जंगजू अपने सालार की हिफाजत कर रहे थे वो रज़ी ज़र्र रजन पर टूट पड़े उन्होंने भी उन रूमियों को अपने नेज़े की अन्नी पर रख लिया ये नेजाबाजी के बहुत माहिर थे सिर्फ एक नेज़े से लड़ते थे बरदान की हिफाजत करने वालों में उसका बेटा हमरान भी शामिल था वो भी बहुत बड़ा जंगजू था उसने अपने फौजियों को शर्म दिलाई कि वो एक आदमी पर काबू नहीं पा सकते ये कहकर उसने गुस्से की हालत में अपने नेज़े से हजरत जर्रार रज़ी पर वाद किया वो पहले ही बहुत से रूमियों में घिरे हुए थे उसके नेजे से उनका बाज़ू जख्मी हो गया लेकिन उन्होंने उस जख्म की परवाह न की ज़ख्मी बाजू से ही अपना नेज़ा हमरान को दे मारा हमरान ज़ख्मी होकर गिरा और खाक व ख़ून में लौटने लगा रोमियो ने उसके गिरने पर अपना घेरा और तंग कर लिया ऐसे में कुछ और मुसलमान सर धड़ की बाजी लगाकर हजरत अल्लाह अनु की मदद के लिए बढ़े ऐन उसी लम्हे हज़रत जरार के घोड़े ने ठोकर खाई वो जमीन पर गिर पड़े बेशुमार रोमियो ने उन्हें छाप दिया फिर उन्हें और उन चंद मुसलमानों को गिरफ्तार कर लिया जो उनकी मदद के लिए उनके नज़दीक पहुंच गए थे गिरफ्तार होने वाले इन मुसलमानों में हजरत अब्दरहन बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह के ग़ुलाम हज़रत सालम रजी अल्लाह भी थे वो रास्ते में किसी तरह खुद को छुड़ा कर भाग निकलने में कामयाब हो गए और सीधे हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह की खिदमत में पहुँच गए हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी वली को हज़रत सालम रजी अल्ल की ज़ुबानी हजरत जर्रार बिन अल्लाह रजील् की गिरफ्तारी इल्म हुआ तो वो बेहद गमगीन हुए दमश के मुहाे पर मैसरा बिन मसरूक عنه को एक हज़ार मुजाहिदीन के साथ छोड़ा खुद बाकी फ़ौज को लेकर रवाना हुए रास्ते में उन्होंने एक नकाब पोश को सुर्ख रंग के घोड़े पर सवार फौज से आगे निकलते देखा वो बहुत तेज़ी से मैदान जंग की तरफ़ जाता नज़र आया हज़रत ख़ालिद वलीद रज़ील्न हैरान हुए बग़ैर ना रह सके कोई और मुजाहिद भी उसके बारे में कुछ ना बता सका देखते ही देखते वो सवार पूरी फ़ौज से आगे निकल गया जब इस्लामी लश्कर रोमी लश्कर के नज़दीक पहुँचा तो उस वक्त मुसलमानों ने देखा वह नकाब को सवार रोमियों से बेजिगरी से लड़ रहा था वह जिधर का रुख कर लेता था रोमियों को काट कर रख देता था उन्हें ज़ख़म पर ज़म लगाता था ख़ुद भी ज़खम पर ज़खम खाता था लेकिन ज़रा भी पीछे नहीं हटता था हजरत खालिद बिन रज़ी वली अन्हु और दूसरे सहाबा बहुत हैरान हुए एक बार फिर हजरत खालिद बिन रज़ी वली अन्हु ने उनके बारे में पूछा लेकिन किसी मुजाहिद को उसके बारे में मालूम न था इतने में नकाप व शुरूियों को मारता काटता अपने खून में नहाया हुआ निकला हजरत खालिद बिन वली रजी अल्लाह अपने घोड़े को एड़ लगा कर उसके पास पहुँचे और पुकारे एजाम तूने जाबाजी का हक अदा कर दिया है तो अल्लाह ताला के तरख रू जाएगा जैसे सरफरोशों को नकाब पोषने की क्या जरूरत? अपने चेहरे से नकाब हटा दे मैं देखूँ तो सही तू कौन है नकाब पोश ने उनके बात कोई जवाब ना दिया खामोशी इख्तियार की लेकिन जब हजरत खालद अन्हु ने बार बार पूछा तो उसने कहा अः अमीर मैं जरार बिन अजर की बहन खौला बिन अजर हूँ मैं अपने भाई की गिरफ्तारी की खबर सुनकर बेचैन हो गई खुद पर काबू न रख सकी और उसे दुश्मन के पंजे से रिहाई दिलाने के लिए मुजाहिदीन के साथ निकल खड़ी हुई अब या मैं उसे रिहाई दिलाऊँगी या फिर अपनी जान कुर्बान कर दूँगी हज़त ख़ालद वली रज़ी ये सुनकर हैरत ज़दा रह गए उनकी बहादुरी से और ज़्यादा मुतासर हुए और फरमाया जिस कौम में तुम जैसी बेटियाँ हों उसे कोई कौम शिकस्त नहीं दे सकती तुम बेफ़िक्र रहो अगर ज़रा ज़िंदा रहे तो इन हम उसे छुड़ा कर रहेंगे और अगर उसे शहीद कर दिया गया है तो हम भी इन लोगों से लड़ते लड़ते शहीद हो जाएंगे या उन्हें ख़त्म कर देंगे ये कहकर उन्होंने अपनी फ़ौज के ख़ास दस्तों के साथ दुश्मन पर जबरदस्त हमला किया हज़रत खौला रज़ी अल्लाह हज़रतला रजील्हा उनके साथ थी उस वक्त उनकी ज़ुबान पर अपने भाई की याद में दर्द भरे अशार थे उनके अशा ने मुजाहिदीन में और आग भर दी वो दीवाना बाल लड़ते हुए आगे बढ़े और जरा रजी अल्लाह को तलाश करने लगे इस दौरान रूमियों का एक दस्ता गिरफ्तार हो गया उस दस्ते को हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह रजील् के सामने पेश किया गया उन्होंने उन रूमियों से पूछा हमारा एक साथी जो घोड़े की नंगी पीठ पर नंगे बदल लड़ रहा था उन लोगों के हाथों गिरफ़्तार हो गया था तुमने उसे कहाँ रखा है डोमियो ने बताया उस शख्स को हमारे सरदार ने सौ सवारों के साथ हम्स रवाना कर दिया है ताकि उसे शायद हरकल के सामने पेश किया जा सके ये सुनकर रज़ी वली अन्हु ने फौरन राफ़े बिन उमैर ताई को हुक्म दिया सो सवार लेकर बिजली की तेज़ी से हम्स के रास्ते पर जाओ और ज़र्रार को रोमियों के कब्जे से छुड़ा लाओ हजरत रज़ी खला रजील्हा भी इस दस्ते के साथ जाने की इजाज़त तलब की और साथ हो ली काफ़ी भाग दौड़ के बाद आखिर उन्हें वह दस्ता नज़र आ गया उन्होंने हजरत जर्रार रजी अल्लाह और उनके साथियों को बांध कर ऊँटों पर लाद रखा था ये मंजर देखते ही हजरत खला रजील् जब्त ना कर सकी और शेरनी की तरह उन रूमियों पर टूट पड़ी मुजाहिदीन ने भी अल्लाह अकबर का नारा लगाया और रूमियों पर टूट पड़े आन के आन में उन्होंने उन सौ सवार को काट कर रख दिया भाई बहन गले मिले और रो पड़े यहाँ से रवाना होकर ये लोग हजरत रजी अल्लाह अन्हु के साथ जा मिले मुसलमानों को उनकी रिहाई से बहुत खुशी हुई हजरत बिन रज़ी अल्लाह रजा ने इस मुहिम के बाद फिर दमश का रुख किया ऐसे में उन्हें इतला मिली हरकम ने एक ज़बरदस्त फ़ौज अजनादैन भेज दी उबैदा बिन उबैदा बिन अल्लाह रजील् के मशवरे से खालद बिन वलीद रज़ी ने दमश से आर्जी तौर पर फ़ौज हटाकर अजनादैन का रुख किया मुसलमान दमशक से रवाना हुए ऐसे में दो रूमी सरदारों ने अपनी फौज के साथ मुसलमानों के लश्कर के पीछे हमला कर दिया इस हिस्से में औरतें थीं। हमला अचानक था मुसलमानों के संभलने से पहले रूमियों का ये लश्कर कुछ मुसलमान औरतों को पकड़ कर ले गया उन औरतों में हजरत ज़र्रार बिन अज़वर की बहन हजर खौला रज़ी अला हाबी थी जब रोमियों ने एक जगह आराम करने के लिए पड़ाव डाला तो खौला रज़ील्ला ने दूसरी कैदी खवीन से कहा बहनों हम अरब के बहादुरों की बेटियां हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा हैं हमें मशरकों की इतहात कबूल करने की बजाय जान पर खेल जाना चाहिए जवाब में उन्होंने कहा बात तो बिल्कुल ठीक है लेकिन हथियारों के बगैर हम रोमियों का मुकाबला किस तरह करें हज़रत खला रजी अल्ला ने फौरन कहा असल बहादुरी यही है कि हथियार ना होते हुए भी अल्लाह के दुश्मन के सामने डट जाएँ आओ खेमों की चौबें उखाड़ लें और इन रोमियों के सर तोड़ डालें रिहाई हासिल कर लें या शहीद हो जाए तमाम औरतें उठ खड़ी हुईं, उन्होंने खैमों की चौबें उखाड़ लेंजरत खला रजील् ने उन्हें एक दायरे की सूरत में खड़ा किया फिर एशावाल पढ़ते हुए रोमियों की तरफ बढ़ी रोमियों ने जो औरतों का दायरा अपनी तरफ बढ़ते देखा तो हैरान हुए और फ़ौर उठ खड़े हुए उन्होंने चारों तरफ से औरतों को घेर लिया जो भी रोमी उनके नज़दीक हुए तो उन्होंने चोबों को तलवारों की तरह चलाना शुरू कर दिया और देखते ही देखते रूमियों के सर फाड़ डाले रोमी बौखला उठे औरतों के हाथ इस कदर तेज़ी से चल रहे थे गोया बिजलियाँ कूद रही हूँ वो रूमियों को अपने नज़दीक पटक नहीं दे रही थी यह मुकाबला काफी देर तक जारी रहा रूमियों का गुस्सा लम्हा बल्हा बढ़ता जा रहा था क्योंकि चंद नहती औरतें उनके लिए एक मसला बन गई थी इस दौरान खालिद बिन वली और हजरत जर्रार बिन हजरत रजील एक तेज़ रफ्तार दस्ते के साथ वहाँ पहुंच गए यान उस वक्त पहुंचे जब रूमी पूरी तरह चारों तरफ से औरतों को घेर चुके थे और वह चौकों से उन पर ताबड़ हमले कर रही थी उस वक्त बहुत से रूमियों को जहन्नम में पहुंचा चुकी थी इस्लामी लश्कर ने वहां पहुंचते ही अल्लाह अकबर का नारा लगाया और रोमियों पर टूट पड़े रोमी बदहवास हो गए सर पर तैर टक्कर भागे हजरत जबरार ने अपने दस्ते के साथ उन रोमियों काहकुब किया उन्हें मारते काटते चले गए रोमी दमश की तरफ भाग रहे थे उन हजरात ने दमश के दरवाजे तक उनका तहकुब जारी रखा औरतों ने इस गैबी मदद पर अल्लाह का शुक्र अदा किया इसके बाद इस्लामी लश्कर अजनादैन की तरफ बढ़ा वहाँ पर रूमी सिपा सलार वरदान बीस हजार फौज लिया पड़ा था इस लड़ाई में हजर्रा रजी अल्ला अजीब बहादुरी दिखाई अपना नेज़ा लेकर रूमियों पर टूट पड़े आन के आन में तीस रोमियों के सीने छेद डाले रोमियों ने उनके मुकाबले पर अपने कई बड़े जंगजू के बाद दीगरे भेजे लेकिन हर एक ने खाक चाटी हजरत जबार बिन अजबर का ताल्लुक़ अरब के मशहूर कबीले बनो असद बिन खुजैम से था यह कबीला खैबर के पास आबाद था आप अपने कबीले के साथ नौ हिजरी में ईमान लाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुछ मुद्दत रहकर दीन का इल्म सीखा बहुत जरी और दिलेर थे नेज़े की लड़ाई के माहिर थे इसी तरह उनकी बहन हजरत खौला रज़ील्बी बहादुरी में अपना जवाब नहीं रखती थी हज़रतर्रजी ने तलेहा का जाब और मुसलिमा का जाब के ख़िलाफ़ लड़ी जाने वाली लड़ाइयों में भरपूर हिस्सा लिया दमश और अजनादेन की लड़ाइयों का हाल आप पड़ चुके हैं दोनों भाई बहन गज़ब के जंगजू थे हजरत अल्लाह रजा की शहादत में इख्लाफ पाया जाता है कुछ मौरखीन का कहना है आप जंग अजनादैन में शहीद हुए कुछ कहते हैं शहीद हुए ही नहीं वो और उनकी बहन ताउन की वबा में फौत हुए दोनों चाहे जिस तरह भी इस दुनिया से रुखसत हुए हों उनकी मुजाहिदाना जिंदगी काबिल रश थी अल्लाह उनसे राजी हो